गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। हम पढ़ रहे थे ईवीएस का चैप्टर 6 बर्ड्स नेस्ट्स एंड केयर्स ऑफ द यंग वंस, जिसमें हमने नेस्ट के बारे में बर्ड्स के नेस्ट के बारे में पढ़ा कि बर्ड्स नेस्ट क्यों बनाते हैं और किस लिए बनाते हैं और कैसे बनाते हैं, उनका नेस्टिंग मटेरियल्स क्या क्या होता है, घोंसला बनाने के लिए क्या क्या किन किन चीज़ों का यूज़ करते हैं, और कुछ बर्ड्स जैसे स्पैरोज और पिजन्स कैसे बनाते हैं अपना घोंसला, कहाँ बनाते हैं। टेलर बर्ड्स बहुत अच्छा घोंसला बनाती है अपना, और वीवर बर्ड्स भी बहुत सुंदर अपना घोंसला बनाती है। और वुड पैकर क्या करते हैं, अपना ट्री ट्रंक में अपना घोंसला बनाते हैं। ये हमने पढ़ लिया था। आज हमें पढ़ना है बुलबुल के बारे में। तो बुलबुल अपना घोंसला कैसे बनाती है। द बुलबुल बिल्ड्स इट्स नेस्ट इन हेजेस एंड बुशेस। अपना घोंसला कहाँ बनाती है ये, पेड़ों की टहनियों पे या ऊपर शाखाओं पे बनाती है। द नेस्ट इज लाइक अ डीप कप। उसका जो घोंसला होता है उसका आकार कैसा होता है, डीप कप की तरह होता है। जैसा कप होता है अपना, उसकी तरह ये घोंसला होता है। दिस कीप्स द एग्स एंड बेबी बर्ड्स सेफ फ्रॉम फॉलिंग डाउन। ये नेस्ट क्या करता है, इनके एग्स को क्या रखता है, सेफ रखता है, और बेबी बर्ड्स से छोटे छोटे जो बच्चे रहते हैं इनको गिरने से बचाने के लिए सेफ रहता है। पैट्रिज एंड फॉल्स, ये क्या करते हैं, ये पैट्रिज जो बर्ड्स रहते हैं ये अपना घोंसला कैसा बनाते हैं। पैट्रिज एंड फॉल्स स्क्रैप द ग्राउंड विद देयर बीक्स टू फॉर्म अ होलो। क्या करते हैं ये, स्क्रैप द ग्राउंड, ज़मीन पे अपना घोंसला बनाते हैं, मिट्टी को स्क्रैप करते हैं। उसके बाद फिर क्या करते हैं, देर भी उनकी चोंच की सहायता से स्क्रैप करते हैं, खरोदते हैं, और फिर होलो बनाते हैं, छेद बनाते हैं। दे यूज़ ड्राइड ग्रास, ये सूखी घासों का उपयोग करते हैं, लीव्स और पत्तियों का यूज़ करते हैं टू मेक नेस्ट कोजी, और अपने ताकि अपने घोंसले को आसानी से बना सके। दे चूज अ पैडी फील्ड और ग्रासी मेडो सो दैट देयर नेस्ट्स आर हाइडन बाय प्लांट्स। दे चूज अ पैडी फील्ड चूज करते हैं। पैडी फील्ड यानी धान का खेत चूज करते हैं अधिकतर, और ग्रासी मेडो और घास का मैदान चूज करते हैं अपने घोंसलों को बचाने के लिए, ताकि इनके जो घोंसले हैं वो प्लांट्स से छिप सके, पौधों से छिप सके। पेंगुइन्स क्या करते हैं अपना घोंसला बनाने के लिए। द पेंगुइन्स जस्ट कलेक्ट सम पेबल्स एंड स्टोन्स टू मेक अ नेस्ट इन द ग्राउंड। ये पेंगुइन्स भी अपना घोंसला कहाँ बनाते हैं, ग्राउंड्स में बनाते हैं, ज़मीन पे बनाते हैं, लेकिन क्या कलेक्ट करते हैं, ये घास फूस कलेक्ट नहीं करते हैं। पीबल्स, कंकर्स और स्टोन्स यानी पत्थर, कंकड़ पत्थर वो क्या करते हैं, ये चूज़ करते हैं या कलेक्ट करते हैं और अपने घोंसले को बनाते हैं। आउल्स एंड पैरट्स, आउल्स यानी उल्लू और पैरट्स यानी तोता। देखिए बता रखा है इसमें, एन आउल यूजेस ओल्ड बिल्डिंग टू नेस्ट, और अपनी आउल किसको यूज़ करता है, अपने ओल्ड बिल्डिंग्स, पुरानी बिल्डिंग्स को यूज़ करता है घोंसला बनाने के लिए। इट मे यूज़ अ ट्री होल आल्सो टू मेक अ नेस्ट, और ये जो इसका पेड़ का तना होता है, ट्री ट्रंक होता है, इसमें भी होल बनाता है ताकि अपने घोंसले को बना सके। पैरट्स मेक देयर नेस्टेस इन होलोज ऑफ ट्री ट्रंक्स, और पैरट्स तोते भी अपने नेस्ट कहाँ बनाते हैं, ट्री ट्रंक में बनाते हैं। वल्चर्स, देखिए वल्चर्स दे रखा है। वल्चर्स अपने घोंसले कैसे बनाते हैं। वल्चर्स यूज स्टिक्स टू मेक बिग नेस्ट्स इन टॉल ट्रीज। वल्चर्स क्या यूज़ करते हैं, लकड़ियों का यूज़ करते हैं और बनाते हैं, बड़ा घोंसला बनाते हैं बहुत ज़्यादा, टॉल ट्रीज यानी बहुत बड़ी ट्रीज पे ये अपना घोंसला बनाते हैं। द नेस्ट ऑफ वल्चर लुक लाइक अ शैलो कप्स, और उनका जो घोंसला होता है शैलो कप्स के आकार का होता है।
कुकूस, कुकूस अपना घोंसला कैसे बनाते? कुकूस कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाते। द कुकू नेवर बिल्ड्स अ नेस्ट ऑफ इट्स ओन, अपना खुद का घोंसला नहीं बनाते हैं। द लेजी एंड क्लेवर मदर कुकू lays her eggs in a crow's nest, throwing away one or two of its eggs. क्या करती है लेजी और क्लेवर मदर कुकू? इसके एग्स को क्या करती है, ये जो कोवर रहता है उसके नेस्ट में थ्रो कर देती है और बाहर भाग जाती है। टूज ऑफ द मदर क्रोज hatches the eggs and feeds the cuckoo's babies along with her own. और जो कौवा होता है वो उनके दोनों, उसके खुद के कुकूस के बच्चों को भी और उसके खुद के बेबी को भी क्या करता है, वो फीड करता है।